हे गाइस, वेलकम है आप सभी लोगों को मेरे चैनल पर। मैं हूं श्रीलता। तो आज मैं लेकर आ गई हूँ एक और तड़कता भड़कता हुआ चैलेंज। जी हाँ, आज का चैलेंज तड़कता भड़कता ही होने वाला है। ये देख रहे हो ना, रेड रेड पहनी हुई हूँ एंड हिकअप्स चैलेंज, जैसे आप लोगों ने टाइटल में थंबनेल में देखा है, विथ स्पाइसी फूड। देखिए धुआं उठ रहा है, एकदम गरम गरम अभी बना के मैं रेडी हुई हूँ। एंड स्पाइसी फूड जितना गरम गरम खाओगे उतना ही आपको हिकअप्स जल्दी आएगी, तो मतलब ज़्यादा स्पाइसी लगेगी एंड हिकअप्स भी ज़्यादा जल्दी आएगी। तो मैं आप लोगों को बैक कैमरा से ज़रूर दिखाने वाली हूँ मैं ये क्या ले ली जाए। तो देखते हैं कितना होता है एंड कितना नहीं होता है। मुझे तो नहीं पता एक्चुअली, मेरे रियल में बहुत सारे हिकअप्स हो गए हैं एंड मैंने इससे पहले दो वीडियोस अपलोड किए हैं इसके ऊपर, हिकअप्स के ऊपर, जैसे कि आप लोगों को पता है। एंड मतलब ग्रीन चिलीज के साथ भी किए हैं एंड रियल वाले भी किए हैं। अगर आप लोगों ने नहीं देखी होगी तो प्लीज़ आई बटन एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके लिंक है, ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो मैंने कहा था एक और मैं लाने वाली हूँ स्पाइसी फूड के साथ, तो इसका मैं वेट कर रही थी कब लाऊंगी कब लाऊंगी। तो सोचा चलो क्यों ना बना ही लेते हैं, टाइम है तो बनाना तो ज़रूरी है। तो चलिए आप लोगों को दिखाती हूँ मैं पहले कि क्या मैंने रेड किया है और इसे कैसे बनाया। सो फ्रेंड्स, ये है मेरा स्पाइसी फूड। जैसे आप देख रहे हो मैगी बनाई है और ये पूरे ग्रीन ग्रीन चिलीज़ के साथ। मैगी तो सब लोग को पसंद है, पर ये ग्रीन चिलीज़ के साथ कौन खाता है। ये मैगी वैसे ही बहुत अच्छी लगती है। क्या होने वाला है लास्ट तक ज़रूर देखिए यार, मतलब क्या हुआ था आज मेरे साथ। गाइस ये देखिए, जैसे मैंने पानी का बॉटल साथ में, उससे पहले मैं करूँगी वीडियो शुरू करने से पहले मैं इतना ज़रूर कहना चाहूँगी। तो प्लीज़ अगर आप लोग वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ एक लाइक करके ज़रूर जाना। अगर आप लोगों को थोड़ा भी अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करना। वीडियो को जितना हो सके शेयर करना, क्योंकि मज़ेदार है। हम भी एंटरटेन कर रहे हैं आपको, आप भी थोड़ा एंटरटेन हो जाओ एंड दूसरों को खुशियाँ भी बांटते फिरो, क्योंकि खुशियाँ बांटना आई थिंक इस टाइम पे बहुत ज़रूरी हो गया है। और जो लोग नए हो बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करना मत। तो चलिए खाना शुरू करते हैं। आई थिंक मुझे देखकर ही डर लग रहा है, पता नहीं क्या होने वाला है। पानी का बॉटल तो साथ पे है एंड बहुत गर्मी है, मैं स्वेट भी कर रही हूँ। मैंने ऐसे वीडियो ऑन करके कभी खाना नहीं खाया है। आज भी लिपस्टिक जाने वाली है। जितने भी ऐसे चैलेंजेस होते हैं ना, लिपस्टिक मेरी जाती है। स्पाइसी स्मेल आ रहा है, उसके साथ साथ ग्रीन चिलीज धीरे धीरे जा रही है अंदर। 2 चम्मच खाए हैं, 2 स्पून खाए हैं। अभी मुझे स्पाइसी फील हो रहा है। आई डोंट नो इसके बाद क्या होने वाला है। मैगी खाने में तो बहुत अच्छा लगता है, पर आज का मुझे मज़ा नहीं आ रहा है यार। ऊपर से गर्मी भी लग रही है, क्योंकि इतना स्पाइसी खा रही हो ना। है मैं एकदम थोड़ा थोड़ा करके खा रही हूँ। ऐसा मत समझना कि इतना टाइम क्यों लग रहा है। बात नहीं कर पा रही हूँ, बहुत मिर्ची लग रही है यार।
मैं पूरा खा पाऊंगी ना? नहीं पता। हाँ। बहुत सारे हुए हैं। रियली यार, मैं फ़र्स्ट टाइम इतनी मिर्ची वाली कुछ खा रही हूँ। इससे पहले मैंने नहीं खाई, मुझे बहुत मिर्ची लगती है तो मैं जस्ट पास ऑन कर देती हूँ। एंड मैं अपना जो ऑमलेट भी बनाती हूँ ना कभी, तो मैं उसमें मिर्ची नहीं डालती हूँ, तो आप समझ सकते हैं मैं मिर्ची एकदम नहीं खाती हूँ। रियली यार। क्या करूँ? और खाओ। जब आपको खाने के टाइम मिर्ची लगती है या फिर इससे हिकअप्स आते हैं, तो घर वाले ऐसे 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 कर देते हैं। इतनी गर्मी भी लग रही है, इतना जा रहा है स्पाइसी फूड अंदर, उसके साथ साथ
पर मुझे ये चैलेंज कंप्लीट करना ही है। मैं इस चैलेंज को बीच रास्ते में नहीं छोड़ सकती। तो और थोड़ा ही है, सॉरी। भगवान जी खत्म हो जाए। कितना बड़ा मैं मुंह में डालने वाली हूँ, देखो फिश की। थोड़ा पानी पीती हूँ, थोड़ा सा। सो गाइज, ये चैलेंज कंप्लीट करने में मुझे बहुत पसीना छूट गया यार। देखो मैं इतना स्वेट हो रही हूँ, क्या बताऊँ। एंड इतनी हिकअप्स भी आ रहे हैं, एंड उसके साथ साथ मुझे इतना स्पाइसी फूड फर्स्ट टाइम ऑन कैमरा मैंने खाया। तो इसके लिए प्लीज़ यार लाइक तो बनता है, प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को जितना हो सके शेयर करना। एंड जो लोग नए हो बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करना, ताकि मेरे आने वाले और भी प्यारे प्यारे के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। अभी तो नहीं रुकेंगे, पता नहीं कब रुकने वाले हैं। बर्ब भी आ रहे हैं हिकअप्स के साथ साथ। तो आई थिंक वीडियो देखने में आप लोगों को बहुत मज़ा आया होगा, पर मुझे एकदम करने में मज़ा नहीं आया है, क्योंकि रियली यार इतना स्पाइसी फूड, बातें भी टंग ट्विस्ट हो रही है। इतना स्पाइसी फूड कौन खाता है क्या? कोई नहीं खाता इतना स्पाइसी फूड। फिर भी तो मैंने रेड चिली नहीं दिया है। बहुत सारे लोग रेड चिली के साथ करते हैं, मैं ग्रीन चिली नहीं खा सकती, तो रेड चिली तो मतलब बात ही कुछ अलग है। तो आप समझ सकते हो कितनी प्रॉब्लम हो रही है मुझे बात करने में भी। रियली यार पता नहीं और क्या क्या वीडियो करूँगी मैं, बस सिर्फ आप लोगों के लिए करती हूँ, सिर्फ आप लोगों के लिए। तो इतना तो आप लोग कर ही सकते हो कि वीडियो को थोड़ा बहुत लाइक कर सकते हो, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हो, एंड ऑल्सो जो लोग नए हो सब्सक्राइब कर सकते हो बेल आइकन के साथ। तो 1 मिनट। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और मज़ेदार वीडियोस किस्सों के साथ, एंड कुछ और मज़ेदार वीडियोस के साथ। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, बाय बाय, बाय बाय, बाय बाय।